हेलो भाई लोग, गुड मॉर्निंग। आज आप लोग के लिए एक वर्क लाया हूँ जिससे आप पेटीएम अर्निंग कर सकते हैं। सिर्फ ऐप पे रिव्यू देना है। कैसे करना है वो आपको मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले लिंक पे क्लिक करेंगे और उसके बाद 5 स्टार रेटिंग देंगे। उसके बाद यहाँ पर कोई गुड कमेंट लिखेंगे, अच्छा सा 3 लाइन का, बढ़िया सा कोई भी लिख दो। लिखने के बाद पोस्ट करेंगे। पोस्ट करने के बाद स्क्रीनशॉट लेंगे। बस भाई लोग, यही छोटा सा काम करना है आपको। उसके बाद मतलब हर रिव्यू का अलग अलग रेट रहता है, उसी के हिसाब से मतलब आपको पैसा मिलेगा। पैसा कैसे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर डालूँगा, उस पर आप मतलब रिव्यू लिख के सेंड करेंगे, ठीक है।